हेलो बच्चों, आज हम जानते हैं 20 बर्ड्स नेम यानी कि चिड़िया का नाम। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है एस्पेरो। एस्पेरो को हिंदी में हम गौरैया कहते हैं। ये छोटी और बहुत ही प्यारी चिड़िया होती है। ये है गौरैया। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है क्रो। क्रो को हम हिंदी में कौवा बोलते हैं। ये काले कलर की पक्षी होती है बच्चों। ये है कौवा। ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये है पैरोट। पैरोट को हम हिंदी में तोता बोलते हैं। ये हरे रंग का और बोलने वाला पक्षी होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हम हिंदी में भी फ्लेमिंगो कहते हैं। ये बच्चों गुलाबी कलर का होता है। फ्लेमिंगो। ये है फ्लेमिंगो। ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये है किंगफिशर। इसको हम हिंदी में राम चिड़ैया कहते हैं बच्चों। ये पानी में का ना मछली पकड़ता है बच्चों। किंगफिशर। ये है राम चिड़ैया। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है हैन। हैन को हम हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये अंडे देती है बच्चों। hen। ये है मुर्गी। ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये है पीकॉक। पीकॉक को हम हिंदी में मोर बोलते हैं बच्चों। ये बहुत ही सुंदर पक्षी होता है बच्चों। पीकॉक। ये है मोर। बच्चों ये है वल्चर। वल्चर को हम हिंदी में गीद कहते हैं। ये पता है मरे हुए जानवर को खाता है बच्चों। वल्चर। ये है वल्चर। देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हम हिंदी में पेंगुइन ही बोलते हैं बच्चों। ये बर्फीले स्थानों में पाया जाता है बच्चों। पेंगुइन। ये है पेंगुइन। बच्चों ये देखो, ये है वुडपेकर। वुडपेकर को हम हिंदी में कटखोरवा कहते हैं। ये पता है बच्चों, ये पेड़ पे चोंच मारता है। वुडपेकर। ये है वुडपेकर। देखो बच्चों, ये है नाइटिंगेल। नाइटिंगेल को हम हिंदी में बुलबुल कहते हैं। ये बहुत ही मधुर मीठा गाना गाता है बच्चों। नाइटिंगेल। ये है नाइटिंगेल। देखो बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हम हिंदी में चील कहते हैं बच्चों। ये बहुत ही ऊंचा उड़ता है। ईगल। ये है ईगल। देखो बच्चों, ये है स्वैन। स्वैन को हम हिंदी में हंस कहते हैं। ये पानी के अंदर पाया जाता है बच्चों। स्वान। ये है स्वान। देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये है आउल। आउल को हम हिंदी में उल्लू बोलते हैं। ये बच्चों रात में जगता है। आउल। ये है आउल। बच्चों देखो, ये है हॉक। हॉक को हम हिंदी में बाज कहते हैं। ये बहुत ही तेज शिकार करने वाला पक्षी है। हॉक। ये है हॉक। बच्चों देखो, ये है क्रेन। क्रेन को हम हिंदी में सारस बोलते हैं बच्चों। इसके बहुत लंबे लंबे पैर होते हैं। क्रेन। ये है क्रेन। देखो बच्चों, ये है पिजन। पिजन को हम हिंदी में कबूतर बोलते हैं। ये बुटुर को कहता है। पिजन। ये है पिजन। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ये है डक। डक को हम हिंदी में बतख कहते हैं। ये पानी में तैरती है।